तो हमारे फैन रिपेयर ज्ञान में चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि पंखे के जो चलाने पर आवाज़ आती है उसका क्या रीज़न होता है। दोस्तों, जैसे ये पंखा है, इस पंखे में बहुत आवाज़ आ रही है। इसका आवाज़ आने का रीज़न मैं आपको बताता हूँ। हेलो दोस्तों, पहले इस पंखे को हम उतार लेते हैं। इधर से उतार कर मैं आपको इसका रीज़न बताता हूँ कि क्या फॉल्ट है। जैसे आवाज़ खड़ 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 आता रहता है। कभी हम आराम से बैठे होते हैं, बहुत शोर मचा रहा होता है। इसका मेन रीज़न मैं बता रहा हूँ आपको। हेलो दोस्तों, जैसे इसका आवाज़ आने का मेन फॉल्ट, जैसे इसको मैं आगे पीछे करता हूँ तो इसके अंदर प्ले होता है। हल्का सा प्ले होना चाहिए। अगर आगे पीछे करने से ज़्यादा प्ले है तो इसका मतलब है कि इसके अंदर जो वार्शल है ना, उसको डाल कर इसका इतना प्ले बनाए कि हल्का सा प्ले हो। अगर ज़्यादा प्ले आएगा तो उससे बहुत साउंड करेगा। अगर उसको वार्शल डाल कर हल्का सा प्ले आ जाएगा, फिर उसके आवाज़ एकदम सही ठीक हो जाएगी। अच्छा दोस्तों, नमस्कार। अगला वीडियो फिर मैं आपको फिर बताऊंगा। नमस्कार।